أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: لا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. حضرات علماء کرام، خواتین و حاضرین، میرا سب سے پہلے یہ فریضہ ہوگا کہ میں اپنے ان مہمانوں کا شکریہ ادا کروں کہ جنہوں نے زحمت فرمائی، خصوصاً حضرت مولانا عبدالحامد بدایونی صاحب اور حضرت مولانا احتشام الحق صاحب تھانوی نے جس تعلق خاطر سے اس جلسے میں شرکت کی ہے اور جس جوش ولا میں یہ تقریریں ہوئی ہیں، میں یقیناً تہ دل سے، صمیم قلب سے ان کی خدمت میں ہدیہ تشکر کا پیش کرتا ہوں. یہ آج کی بات دلوں میں رہ جائے گی کہ اگر صدق دل سے یہ کوشش کی جائے کہ کسی مرکز پر ہم جمع ہو سکتے ہیں تو یقیناً ایسی کوشش رائے گاہ نہیں جائے گی. ظاہر ہے کہ اب اس کے بعد اور گفتگو صرف تعارف و رسم کا باعث بنے گی. میرے پاس وقت کم ہے، کام زیادہ ہے. کچھ مسائل کو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور کچھ مسائل کو آپ کے ذریعے سے کہیں تک پہنچانا چاہتا ہوں تاکہ اس امر کا احساس ہو جائے کہ ہمارا مقصد واحد کیا ہے. عزیزان گرامی، سب سے پہلے میں حضرت مولانا احتشام الحق تھانوی صاحب قبلہ کی خدمت میں یہ عرض کروں کہ جس مجمع سے وہ خطاب کر رہے تھے وہ ہمارا بہترین دل و دماغ کا حامل مجمع ہے، اور جس مجمع پر مجھے ہمیشہ ناز رہا ہے یہ بڑی دور دور سے جمع ہوئے ہیں، اور انہوں نے یقیناً آپ کے ایک ایک جملے کو نہ صرف سمجھنے کی کوشش کی ہے بلکہ ان جملوں کی ان گہرائیوں تک جانے کی کوشش کی ہے کہ جن گہرائیوں تک آپ مجمع کو پہنچانا چاہتے ہیں. الحمدللہ ہماری مسلسل تربیت کامیاب ہوئی اور اب ہم پھر یہ کہنے کے قابل ہو گئے کہ ہمارے پاس اب تفصیل کا وقت نہیں ہے، اب ہم صرف اشاریت پر جا رہے ہیں، سمبولزم پر جا رہے ہیں. ہمارے لیے صرف اشارہ تو کنایات کافی ہیں، اور آپ کا یہ کتنا بلیغ اشارہ تھا اور کتنا عمیق فکر کی طرف رہبری کرنے والا پہلو سخن تھا جہاں آپ یہ کہہ رہے تھے کہ سنت محیط ہے، سنت محیط ہے، سنت نام ہے کل کا، جز کا نہیں کہ کسی ایک جزو کو کوئی مخصوص کر کے کہے یہی سنت ہے. آپ یہ بتلانا چاہتے کہ سنت جامع ہو، آپ یہ فرمانا چاہتے تھے کہ سنت وہی جو جامعہ ہو، جو غیر مفرقہ ہو.
जो गैर मुफर्रका हो, जो जुजों को न पेश करे, जो कुल को बतलाए। सुन्नत वही हो जहाँ उठना बैठना सोना जागना चलना फिरना, जहाँ बचपन जवानी ज़हीफ़ी इनकबास इंदसात सुकून तकल्लुम सफर हजार जंग सुनो वो सब पर मुहित हो जाए। और इस तरह सुन्नत का जिक्र करने वाले या सुन्नत पर बिनाए इस्तिंबात इस्तेहकाम रखने वाले जुज़ों को सामने न रखें बल्कि कुल को सामने रखकर एक मुहित जिंदगी पर गौर फिक्र करें। सिर्फ यही नहीं देखें कि अज़वाज के साथ क्या गुफ्तगू थी, सिर्फ यही नहीं देखें कि अस्हाब के साथ क्या अंदाज था, सिर्फ यही न देखें कि सुलह का क्या रंग था, सिर्फ यही न देखें कि जंग का क्या क्या रंग था, बल्कि ये पेश नजर रहे कि मकसद वाहिद क्या था, तमाम जिंदगी का आईना वाहिद क्या था, क्या फरमाना चाहते थे, क्या पेश करना चाहते थे। इस तरफ एक अजीब बलीग इशारा आपने किया और मैं दाद दिए बगैर न रह सका और बराबर बेदाद देता रहूंगा कि ऐसे नाजुक मौके पर जबकि इस्तिंबात अहकाम के लिए हर एक खुद साख्ता मुज्तहिद बेचैन नजर आ में फिक्र ही का दर्क नहीं है, ऐसे मौके पर जबकि उसूल फिक्र से आगाही नहीं है, ऐसे मौके पर जबकि सरफो नहो से आगे बढ़कर मानी व बयान मंतिक व तफसीर कलाम और फिर आगे बढ़कर इल्मे रिजाल और फिर आगे बढ़कर मिजाज सुखन रां और मिजाज सुखन गो से कमा हक्को हूँ वाकफियत नहीं है, वहाँ इद्दाए तफसीर भी वहाँ इद्दाए तकरीर और ये तसव्वुर भी कि हम इस्तिंबात करेंगे, वहाँ ये ख्याल भी कि हम अपने क़ियास से अहकाम को जमाना साज बना लेंगे। तो मैं ये समझने पर मजबूर हूँ हजरत मौलाना एहतशाम लखानवी साहब क़िबला कि आपका फरमान बिल्कुल बजा है कि जैसे जैसे दुनिया आगे बढ़ती जा रही है और ये उमंग पैदा हो रही है कि हम अपने जमाने के मुताबिक काम को ढाल लेंगे, तो वो मजबूर हो जाते हैं इस बात पर कि सुन्नत के किसी जुज़्व को ले लें, कुल को ले नहीं सकते, कुल पे काबू पा नहीं सकते, कुल पे मुहित हो नहीं सकते। इसलिए कि न कुरान फहमी की तौफीक अल्लाह ने अता की है, न हदीस के मिजाज से आशना है, न वही की कैफी को जानते हैं कि खुद वही का मिजाज क्या है। ये कोई आसान बात तो थी नहीं। नजरों का ये आलम है, नजरों का ये आलम है कि निगाहें इंतहाई हैरानी के आलम में और इंतहाई खौफ के आलम में एक तरफ इश्तराकियत के बहते हुए सैलाब पर लगी हुई है कि देखो किस तरह से आता है, और दूसरी तरफ खुदायाने सरमायादारियत पर निगाहें जमी हुई हैं कि देखो वो क्या देते हैं और क्या मांगते हैं, और तीसरी तरफ यकीन है कि कहीं ऐसा न हो कि हमको इस दौर में कहीं हमको इस सफर में कोई पीछे न ढकेल दे। ये घबराहट ने इस हैरानी ने यह समझने पर इनको मजबूर कर दिया कि कहीं हम इस परेशानी में इसलिए तो मुब्तला नहीं है कि मुसलमान है, कहीं हमारी तबाही का यह बाइस तो नहीं है कि हम अभी मजहब रखते हैं, हम अभी दीन के पाबंद। देखो वो बेदीन थे वो आगे बढ़ गए, देखो वो लामजहब थे वो आगे बढ़ गए, और हम मुसलमान हम कार्य मजल्लत में जा रहे हैं, हमारे पास न एटमिक एनर्जी की तहकीकात है, न हमारे पास कोई जाने वाला चांद तक जाता है, न हमारे पास कोई तहकीकात जदीदा की तबीयत आदि मालूम होती है। इन तसव्वुरात के साथ जो हिरासानी रोज बरोज इल्म की दुनिया में बढ़ती हुई महसूस हो रही है कि अब हम क्या करें, ये हमको मजहब पीछे खेच रहा है, ये हमको कुरान पीछे ढकेल रहा है, ये हमको सुन्नत जामे सरकारे रिसालत हमको अख़वाने आलम में बहुत पीछे
सोने की मंजिल अता कर रही है। जैसे जैसे ये ख्याल ज़हने इंसान में बल्कि ज़हने मुस्लिम में जागरूक होता जा रहा है, वैसे वैसे कोशिश तो यह करनी चाहिए थी कि मजहब बेदारी होती। अरे सीधे सीधे मजहब छोड़ दे, जाते उस जगह कि भाई मजहब हमको पीछे निकाल सके रहा है, नहीं चाहिए मजहब, हमको तो दुनिया की तरक्की चाहिए। मगर इस मौके पे आके फंस गए, मजहब छोड़ते हैं, इख्तदार जाता है। अब आपने देखा मजहब छोड़ते हैं, इसलिए आलम इस्लाम की हिरासानी देखने के काबिल है। हमने लुबनान को देखा, हमने ईरान को देखा, हमने मिस्र को देखा, हमने इराक को देखा, हमने उन तमाम मनाजिल पर इंसानियत को देखा जहां लफ्ज इस्लाम का सीधा है, सबों में एक हिरास पैदा है। और ये सब समझ रहे हैं कि ये पुराने रसूम की तकलीफ की वजह से हम पीछे हो रहे हैं, लेकिन छोड़ भी नहीं सकते, इसलिए कि इसी के नाम पर बैलेंस भी हो रहा है, इसी के नाम पर तवाजुन भी कायम है। मशरिक उस्ता में इस्लाम ही इस्लाम नजर आ रहा है, तो अब वजूद इसके कोई सूरत नहीं थी कि इस्लाम को तोड़ मोड़ कर एक ऐसे खालिक में डाला जाए, एक ऐसे साचे में डाला जाए जहां से साचा खोलने के बाद अब जो इस्लाम निकले, अब जो इस्लाम निकले तो जुबेसल इस्लाम लुबसल फर्द मकलूबा, तो ऐसा मालूम होगा कि दीवाने ने उल्टी पोस्टीन पहन रखी, ऐसे मौके पर जब हम गुफ्तगू करते हैं तो सबसे पहले इस अमर की वजाहत हो जानी चाहिए यहां या सरेदार, इस अमर की वजाहत हो जानी चाहिए कि हमारा काम इल्मी मवाहिस में आना है, हमारा काम इल्मी मनाजिल को वादह करना है, हमारा काम यह है कि हम ये बतला दें गलती यहां हो रही है, लेकिन हमारे इल्मी मबाहिस का कभी किसी वक्त किसी आम यह मतलब नहीं होगा कि हम इख्तदार चाहते हैं, हमको इख्तदार से कोई रब्त नहीं, रहे इख्तदार जिसके पास है उसी के पास, वही शौक से कार फरमा हो, लेकिन हम सिर्फ इतना बतलाना चाहते हैं कि अगर ये गलती बुनियादी आज कायम हो गई कि जमाना अपनी हर तब्दीली पर अहकाम कुरान को बदलता जाए, और जमाना अपनी हर करवट पर सुन्नत रसूल से एक नए हुक्म का इस्तेमाल करे, और उलमा माजी के नजरअंदाज कर दिए जाएं, और गुज़िश्ता फ़िक़्हा को दूर से सलाम किया जाए, तो इसका नतीजा आज तो कुछ देर के लिए सुकून बख्श मालूम होगा, मगर इसके बाद हर करवट पर आने वाले यही कहेंगे फिर बदलो। इसलिए अजीबों साहिबान इख्तदार के उस तसव्वुर इख्तदार को और मुस्तहकम करते हुए कि रहो जियो जब तक इख्तदार चाहते हो रहे तुम्हारे पास इख्तदार, हमको रब्त नहीं, न हम सियासी जमात हैं, न हम इख्तदार तलब हैं, मगर हमारा फरीजा बहसियत एक मुसलमान के लिए कि हम ये बतला दें कि ये खतर आज दिलरुबा है, कल हैरान कुन होगा, कल हैरान कुन होगा, और फिर ये कहते हैं कि देखो हर कसम नाकस के हाथ में जो फन न जाने तलवार बरहना न दो। ये बड़ी जसारत होगी अगर कोई ये कह दे कि यहां के हिल्लत को बदल रहा हूं,
यहाँ के हुरमत को बदल रहा हूँ। तो बजाहिर तो ये अमर आज आसान नजर आएगा, लेकिन मालूम नहीं कल की करवट और क्या बात पैदा कर दे। इसलिए अच्छा है जिसको दुनिया चाहे हलाल रखना हलाल रखे, जिसको दुनिया चाहे हराम करार देना अपनी मसलहत से हराम करार दे, मगर अपनी हलाल की हुई शय को हलाल मोहम्मद न कहे, अपनी हराम की हुई शय को हराम मोहम्मद न कहे। ये जुरातें ये जसारतें अगर आम को अता हो गई और ये कहकर कि अब वक्त आ गया तो ये दुरुस्त नहीं होगा। ये घबराहट में ये न हो, ये घबराहट में ये अमर न हो। देखो ये हैरानी का वक्त नहीं है, दुनिया तरक्की करती है, करने दो, आगे बढ़ती है, आगे बढ़ने दो, मगर तुमको क्या मालूम है कि इन तरक्कियों के पीछे क्या है? दबा रखा है इसको जख्मावर की तेज दस्ती ने, बहुत नीचे सुरों में है अभी यूरोप का वावेला। दबा रखा है उसको जख्मावर की तेज दस्ती ने, बहुत नीचे सुरों में है अभी यूरोप का वावेला। आप वावेला को सुन नहीं रहे हैं उस तहजीब और तमद्दुन के, उनकी तेज रफ्तार सनातों में अभी वो वावेला की आवाजें छिपी हुई हैं। आप सनातों को देख रहे हैं मगर उनके उस दिल के इस्तेराब को नहीं देख रहे हैं जहां सुकून का नामो निशान नहीं है। यहां आपके पास यकीनन तरक्कियां नहीं है मगर कलमे तैयबा ने दिल को वो सुकून अता किया है कि जिस सुकून को दुनिया की कोई ताकत छीन नहीं। अब आप समझ गए घबराहट का कोई मकाम नहीं है। और फिर ये नजर अजीब नजर जब पड़ती है यूरोप, जब पड़ती है अमेरिका, अब जब नजर उठती है तो सिवाय जोहरा अतारुद के तो नजर आता ही नहीं। कहते वो तो वहां तक चले गए, वो तो वहां तक चले गए, वो चांद तक गए, जोहरा तक गए, अतारुद तक गए, उन्होंने फिजाओं को नाप लिया, उन्होंने जमीन को छान दिया, उन्होंने हवाओं में प्रवास की, हम कुछ नहीं। तो भाई हम कुछ नहीं, क्या इसका इल्जाम कुरान पर है? हम कुछ नहीं, क्या इसका इल्जाम मजहब पर है? वो रोमन कैथोलिक प्रेसिडेंट अपनी मजहबियत के बावजूद मुतमद्दिन दुनिया का वो नजम आजम माना जाता है, वो सितारे आजम माना जाता है कि जहां वो इबादत भी करे, तरक्कियों का साथ भी दे, खुद चर्च में जाए और खुद पाबंद है इबादत। एक वो भी है और एक हम है कि इकबाल कहते अफरंग से खुद बेखबरत कर दो वगरना, अरे बंदे मोमिन तू बशीरी तू नजीरी। अफरंग इतना बेखबर कर दिया कि तुमसे डराने वाले, तुमसे बशारत देने वाले, मगर निगाहें वहीं जमी रहीं। बार सूरत मुख्तसर से वक्त में अर्ज करना है, इतना कह के आगे बढ़ जाता हूं। कर बुलबुल और ताऊस की तकलीफ से तौबा, बुलबुल फकत आवाज है, ताऊस फकत रंग। कर बुलबुल और ताऊस की तकलीफ से तौबा, बुलबुल फकत आवाज है, ताऊस फकत रंग। इसलिए दूसरों की तकलीफ की जरूरत नहीं, दूसरों की तकलीफ की जरूरत नहीं। अब रह गया मकाम इश्तिहाद, तो दरवाजा खुलना चाहिए मगर उन लोगों पर जो मबादियात से वाकिफ, जो उलूम को तूल में समझ रहे हों, जो एक इल्म के बाद दूसरे इल्म को हासिल कर चुके हों और सबसे बढ़कर मिजाज मासूम से आशना। वही से आशना, मैंने सूरह आले इमरान की तीन आयतों की तिलावत की। पहली आयत ये कि काफिर ये न समझ लें कि दौलत मिल गई, उरूज मिल गया, सल्तनतें मिल गई। ला यसबन الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اثما, ये न समझ लें कि हम
उनकी नेकियों को देख देख के उनकी दौलतों में फरावानी कर रहे हैं, नहीं हम मोहलत से मोहलत दे रहे हैं ताकि वो गुनाह पे गुनाह करें और हम अजाब को दर्दनाक बनाते जाएं। और हाँ مَجَانَ اللَّهُ لَيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ، یہ ہر دور کے لیے ہے، قیامت تک کے لیے حجت کہ خدا صاحبان ایمان کو اس حالت پہ چھوڑ نہیں سکتا جب تک کہ خبیث اور طیب پہچانا نہ جائے، جب تک خبیث اور طیب پہچانا نہ جائے، وہ دور محمد ہو تو پہچانو خبیث کون ہے اور طیب کون، وہ آج کا دور ہے تو پہچانو خبیث کون ہے طیب کون، پہچانو کہ کیا چیز جائز ہے کیا چیز نہ جائز، کیا چیز حلال ہے کیا چیز حرام، کیا چیز پاک ہے کیا چیز ناپاک، کون سی چیز مضر ہے کون سی چیز مفید، فقط کس اعتبار سے نہ دیکھو کہ میرے تعلق سے کیا چیز مضر ہے، اس اعتبار سے نہ دیکھو کہ میرے تعلق سے کیا چیز مفید ہے، عالمینی نگاہ سے دیکھو، رب العالمین نے وحی بھیجی رحمت للعالمین پر، اس لیے نگاہ میں مصلحت عالمینی ہو، اپنی نسبت سے مسائل کو نہ دیکھو کہ ہمارے لحاظ سے یہ مسئلہ کیا ہونا چاہیے، غلط عالمینی اعتبار سے دیکھو، حسد سے دل اگر افسردہ ہے گھر میں تماشا ہو کہ چشم تنگ شاید کثرت نظارہ سے واقف، تو ایسی منزل پر عالمینی نگاہ چاہیے تاکہ اس عالمی رحمت کو دیکھو جس رحمت کی بنا پر خبیث کے لیے خباثت اور طیب کے لیے اس کے طیب اور پاک و پاکیزہ ہونے کا حکم دیا گیا، اس کے طیب ہونے کا حکم دیا گیا، تو پھر ارشاد ہوا کہ پھر یہ بھی علم ہرکس و ناکس کو نہیں دیتے، ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب، پہچنوا دیں گے کہ خبیث کیا ہے اور طیب کیا، مگر باوجود اس کے کہ ہر جگہ ہے، ہر بندے کے کان میں جا کے نہیں کہیں گے یہ حرام ہے یہ حلال ہے، باوجود اس کے کہ فائنما تولو فسم وجہ اللہ، جدھر متوجہ ہو جاؤ گے یہ خدا موجود ہے، نحن اقرب الیکم من حبل الورید، ہم تمہاری رگے گردن سے قریب ہیں، اس کے باوجود تم سے نہیں کہیں گے، تم سے نہیں کہیں گے کہ کیوں، اس لیے کہ یہ وہ غائب ہے، یہ وہ غائب ہے جو تمہاری نظر سے پنہاں ہے، یہ وہ غائب ہے جو تمہاری عقل سے نہاں ہے، یہ وہ غائب ہے جو تمہارے شعور سے ورے ہے، یہ وہ غائب ہے جس کو تمہارا ادراک پا نہیں سکتا، لیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، لیکن خدا جس کو چاہتا ہے جب چاہتا ہے رسولوں میں سے کسی کو مجتبی کر لے، میں اپنے مقصود پا گیا، رسولوں میں جس کو مجتبی کرتا ہے وحی کی دولت سے مالا مال کرتا ہے اور اس وحی کے ذریعے سے اس کو کائنات کا علم عطا کرتا ہے، کائنات کا علم عطا کرتا ہے عالمینی نسبتوں کے ساتھ، عالمینی اضافتوں کے ساتھ، کہ حرام کیا ہے تو مصلحت وقتی نہیں، حلال کیا ہے تو مفاد ذاتی نہیں، بلکہ شخصی مصلحتوں سے بلا وقتی مفادات سے بہت دور، یہ حکم ہر وقت کے لیے ہے، عالمینی ہے، اس لیے حبیب ان کو بتلا دو، ان کو بتلا دو حبیب اب تم ہمارے اور ان کے درمیان واسطہ ہو، ان کو نہیں کہتے تم کو کہتے ہیں، تم کہہ دو ان سے کہ یہ پاک ہے یہ ناپاک، اور اگر اس پر عمل نہیں کریں گے تو نقصان ان کا ہوگا حبیب، وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، جو رسول سے بگاڑ کے جائے اور صاحبان ایمان کے راستے سے راستہ الگ کر لے تو منہ موڑ کے جانے والے کو ہماری قدرت واپس نہیں لائے گی، اگرچہ اختیار رکھتے ہیں جبر سے راستہ بتلا سکتے ہیں، مگر حبیب جو تجھ سے بگڑے
उसको वापस नहीं लाएंगे। नुवल्लही मा तवल्ला, जिधर मुंह मोड़ के जाता है जाने देंगे। जाओ नुसलही जहन्नम, वो सात मसीरा क्या बुरा मुस्तकर है, क्या बुरा मकाम है, तो वहां तक जाना है उनको जो रसूल से मुंह मोड़े। नहीं वो यत्तबे गैर सबीलिल मोमिनीन, और साहिबान ईमान के रास्ते से हट जाए, एक नया रास्ता निकाले। इसलिए मेरा मारूजा यह होगा ऐसे मौके पर कि मिल्लत इस्लामिया को और ज्यादा मुस्तहकम तरीके पर अगर खतरात से बचाना है, खतरात से सरमायादारी के और खतरात से इश्तराकियत के, तो बजाय इसके कि इस्लाम में लचक पैदा की जाए इन पर, तो और शक्ति के साथ इस्लाम को इस तरह से रख दिया जाए, इस्लाम पर इनको इतना पाबंद बनाया जाए कि उठते बैठते चलते फिरते ये हम वक्ती तौर पर अपने आप को मुस्लिम समझें। इस वक्त मस्जिद में मुस्लिम न रहें, वक्त रात की तन्हाई में मुस्लिम न रहें, तिजारत गाह में मुस्लिम रहें।